हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय वीडियो एंड माय चैनल टेक ज्ञान। दोस्तों, आज की डेट में कौन सा ऐसा व्यक्ति होगा या कोई भी पर्सन ऐसा नहीं होगा जो रिवॉल्वर या पिस्तौल रखना किसी को अच्छा नहीं लगेगा। सबको अच्छा लगता है। तो आज हम बात करेंगे पिस्तौल एंड वर्सेस रिवॉल्वर के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहें एंड तक और बताएंगे आपको जानकारी देने वाला हूँ आज पिस्तौल और रिवॉल्वर के बारे में। वैसे तो पिस्तौल गन या कोई भी रिवॉल्वर हो, ये आमतौर पर सभी लोग सेफ्टी के लिए यूज़ करते हैं। और ये जो भी गन्स है, जितने भी शॉर्ट गन्स हैं या कोई भी गन्स है, ये आमतौर सेफ्टी और आर्मी के लिए यूज होने वाली सभी गन्स हैं और ये लाइसेंसी गन्स होती हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को बता दें कि आज की डेट में इसका क्राइम इतना ज़्यादा बढ़ रहा है कि लोग लाइसेंसी भी गन्स रखने लगे हैं, जिससे कि हमारे इंडिया को यानी कि और भी कई लोगों को इससे प्रॉब्लम हो रही है, जिससे कि हमारी पुलिस फोर्स भी काफ़ी सख्त हो गई है और इसमें कार्रवाई तो कर रही है, लेकिन कुछ ज़्यादा खास समझ नहीं लगता है। ऐसे कई सारी जगह पे आप लोगों ने देखा होगा। तो चलिए हम बात कर लेते हैं अपने पिस्तौल और रिवॉल्वर के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी वेट के बारे में। तो अगर वेट की तुलना में बात की जाए तो पिस्तौल और रिवॉल्वर का वेट अगर सिमिलर देखा जाए तो पिस्तौल का वेट कम होता है और रिवॉल्वर का वेट ज़्यादा होता है। रिवॉल्वर का वेट ज़्यादा होने का रीज़न यही है कि इसमें जो लगा सिलेंडर होता है वो काफ़ी भारी होता है। तो दोस्तों, आप सेकंड नंबर की बात करें तो नंबर 2 पे आएगा इसकी जो मैगजीन होती है। आप पिस्तौल की मैगजीन में आप लगभग 12 राउंड इसमें कारतूस लगा सकते हैं, यानी कि जो बुलेट्स होते हैं वो 12 राउंड डाल सकते हैं। लेकिन हमारे रिवॉल्वर में आप मैक्सिमम 6 बेबी यानी कि बुलेट्स आप डाल सकते हैं। तो दोस्तों, अगर पिस्तौल और रिवॉल्वर की अगर आप देखें जाए तो सबसे ज़्यादा अगर अंक मिलेंगे तो पिस्तौल को ही मिलेंगे, क्योंकि पिस्तौल गन आज की तुलना में सबसे ज़्यादा यूज होने वाली गन से। तो वीडियो आपको कैसे लगी? अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहेंगे। सो थैंक यू, लव यू टू ऑल।